सबसे पहले हम इकट्ठा करते हैं विनाशक, भरा वन, विनाशक, पंप दबाएं। हमने कर दिखाया। चलिए पुराने निर्माणों को नष्ट करें। चलिए मशीन में लगी जंग हटाएं। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। तैयार? आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। हमें एकत्र करने की आवश्यकता है। डंप ट्रक, शाबाश। भरा वन, डंप ट्रक, पंप हो गया। चलिए कचरा हटाएं। चलिए जंग ठीक करें। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। हमने कर दिखाया। सबसे पहले हम इकट्ठा करते हैं बुलडोजर, रुकिए नहीं। भरा वन, बुलडोजर, पंप दबाएं। अच्छा काम करते रहिए। हम स्थान तैयार करेंगे और गड्ढा खोदेंगे। चलिए मशीन में लगी जंग हटाएं। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। चलो इकट्ठा करते हैं डंपर, रुकिए नहीं। भरा वन, डंपर, पंप, हुर्रे।
बनाएं। अब हमें इसे धोकर साफ करने की जरूरत है। डंपर हमने कर दिखाया। सबसे पहले हम इकट्ठा करते हैं। पाइप लेयर अच्छा काम करते रहिए। भरावन पाइप लेयर पंप हमने कर दिखाया। हम सुदृष्टिकरण और संचार रखते हैं। चलिए जंग ठीक करें। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। हुर्रे! आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। सबसे पहले हम इकट्ठा करते हैं। कंक्रीट पंप हो गया। अब हमें इसे भरने की जरूरत। पंप दबाएं। शाबाश। नींव के लिए कंक्रीट डालें। हमें धोने की जरूरत है। कंक्रीट पंप हमें एकत्र करने की आवश्यकता है। ड्रॉप साइड ट्रक तैयार। अब हमें इसे भरने की जरूरत। पंप दबाएं। हमने कर दिखाया। चलिए पहली मंजिल बनाएं।
हमें धोने की जरूरत है। ड्रॉप साइड ट्रक